फरीद जी, आज हम आपके लिए शायरी का स्टेटस लेकर आए हैं और रिंगटोन भी। अगर शायरी का एक भी लाइन आपको अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फरीद जी। कभी भुला देते हो, कभी याद कर लेते हो, कभी रुला देते हो, कभी हंसा देते हो, पर सच कहो जब आप दिल से याद करते हो तो जिंदगी का एक पल बढ़ा देते हो, तो जिंदगी का एक पल बढ़ा देते हो फरीद जी।